हेलो दोस्तों, कैसे हो। स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं बनाने जा रही हूँ मक्के के आटे की कचौड़ी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होती हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी लगती हैं। ये फटाफट से बन जाने वाली रेसिपी है, तो जब भी आपका बहुत ही अच्छा, बहुत ही बढ़िया कुछ खाने का मन हो तब आप ये कचौड़ी बना सकते हैं। और आप इसे अपनी फेवरेट चटनी अथवा सब्जी के साथ खाइए, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। और आप इसे टिफ़िन में भी दे सकते हैं, आप अपने बच्चों को भी खिला सकते हैं। ये सभी को बहुत ही अच्छी लगती है। तो आप इसे बनाइए, खाइए और अपना अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं बहुत ही क्रिस्पी खस्ता पूड़ी कचौड़ी, जो कि हम बनाएंगे मक्के के आटे से। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 कटोरी, ये है मक्के का आटा। इसके साथ ही मैंने 2 आलू लिया है उबाल कर और कद्दूकस कर लिया है। नमक चाहिए स्वाद के अनुसार। और इसके साथ ही मैंने लिया है थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी अजवाइन और 1 बड़ा चम्मच के करीब मैंने कसूरी मेथी ली है। और इसके साथ ही हमने कुछ मसाला लिया है, तो एकदम ज़रा सा लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और थोड़ा सा चाट मसाला। आप लाल मिर्ची या इस अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लगभग आधी कटोरी लिया है नॉर्मल आटा और थोड़ा सा हमको चाहिए हींग और थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर और पानी आटा गूँथने के लिए। आप चाहें तो हरी मिर्ची भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हमें डो लगा करके तैयार करना है। तो हमने जो मक्के का आटा लिया था उसमें ये डाल दिया है गेहूं का आटा। इसके साथ ही हम डाल देंगे ये आलू को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, आप चाहें तो मैश करके भी ले सकते हैं। इसके साथ ही मैं ये मसाले भी डाल देती हूँ। अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप मिर्ची को स्किप भी कर सकते हो। यहाँ पे मैं काली मिर्च का थोड़ा सा पाउडर डाल दूँगी, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ी सी हींग डाल देंगे, एकदम ज़रा सी पिंच भर हींग डाल देंगे। और इसके साथ ही अब हम डाल देंगे कसूरी मेथी, नमक। यहाँ पे मैं नमक डाल रही हूँ, नमक आप स्वाद के अनुसार डाल दीजिए जैसा भी आपको पसंद हो। कसूरी मेथी को हम थोड़ा क्रश करके डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसके साथ ही हम डाल देंगे जीरा और अजवाइन भी। अजवाइन इसमें डालना बहुत ही अच्छा होता है, ये हेल्दी भी होता है और इससे टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो बस इन सभी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें एकदम सख्त आटा गूँथ करके तैयार करना है, तो इसीलिए पानी को थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम सख्त आटा हमने गूँथ करके तैयार कर लिया है। और हम इसे ढक करके 10 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटा हमारा अच्छे से सेट हो जाए। आप देख सकते हैं बहुत ही सख्त आटा हमने गूँथ के तैयार किया है। तो लगभग 10 मिनट हो चुके हैं, हम आटे को चेक कर लेंगे। ये देखिए आटा हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे 1 चम्मच तेल डालकर एक बार इसे अच्छे से मसल लेंगे 1 मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैंने आटे को मसल लिया है, अब हम इसको बेल लेंगे। तो चकले और बेलन पर हल्का हल्का सा तेल लगा दीजिए। हम यहाँ सूखा आटा नहीं लगा रहे हैं। तेल लगाने के बाद में ये चिपकेगा नहीं और अच्छे से हमारी पूड़ी या फिर कचौड़ी बन करके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा आटा लिया है और इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बना लेंगे। लोइयाँ आप अपनी पसंद से छोटी बड़ी बना सकते हो। यहाँ पे मैंने थोड़ी छोटी छोटी लोई बना ली है और इसे ऐसे गोल करके और चिपटा कर देंगे, एकदम पेड़े की तरह बना लेंगे। और अब हमें इसको बेल लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने थोड़ी सी पतली पतली पूड़ी को बेल लिया है, आप देख सकते हैं। और इसी प्रकार से हम सारी पूड़ियों को बेल करके तैयार कर लेंगे। आप पूड़ी को बेलते जाइए और तलते जाइए, इससे आपका समय भी बचेगा और जल्दी जल्दी से बन भी जाएगा। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी पूड़ी बना लेती हूँ। आप देख सकते हैं हम यहाँ काफ़ी पतली सी पूड़ी बना करके तैयार कर रहे हैं। और इसी तरीके से हम सभी पूड़ी को बना करके और तैयार करेंगे।
तो अब हम चलेंगे फ्राई करने के लिए। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने गैस पे तेल चढ़ा दिया है। तेल हमारा अच्छा गरम होना चाहिए इस पूड़ी को तलने के लिए। तो तेल हमारा अच्छा गरम था, उसमें मैंने पूड़ी डाल दी है और इसे अच्छे से हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो ऐसे ऊपर से प्रेस करिए, इससे पूड़ी बहुत ही आसानी से प्रेस होकर और फूल कर तैयार हो जाएगी। आप देख सकते हैं पूड़ी हमारी फूल रही है और अब इसे हम पलट देंगे और इसी प्रकार से पलट कर हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सिकने देंगे। और मैंने गैस को मीडियम कर दिया है, आप मीडियम फ्लेम पर इसे पका लीजिए अच्छे से। और साथ ही मैंने दूसरी पूड़ी भी डाल दी है और इसी प्रकार पलट कर हम सभी पूड़ी को बना लेंगे। तो हमारी एक पूड़ी बन कर के रेडी हो गई है, इसे निकाल लेंगे और सभी को इसी प्रकार बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी पूड़ियों को बना ली है और देखिए एकदम बढ़िया कुरकुरी फूली सारी पूड़ियाँ बन कर के तैयार हैं। पूड़ियों को तलते टाइम उस पर आप हल्का सा प्रेस करते रहेंगे तो बहुत ही अच्छी पूड़ी आप बना करके तैयार करेंगे। और इस पूड़ी को मैंने सर्व किया है आलू और टमाटर और मटर की सब्ज़ी और चटनी के साथ। इन दोनों की रेसिपी मेरे चैनल पर है, आप चाहें तो देख सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच। थैंक यू।